अभ्यास पॉइंट एक दूसरा सवाल ए दे पहले चार पद लिखो की पहला पद ए, ए लिखे जो पहला पार्ट है उसका होया है ए बराबर दस और डी बराबर दस ए पी हे ए, ए प्लस डी ए प्लस दो डी और ए प्लस तेन डी अगे डैश एस चलता रहा है उस तो बादल भरो ए बराबर किता है ए बराबर दस दस ए का मुल दस प्लस का प्लस डी का मुल दस भरिया फिर ए बराबर दस प्लस दो डी का मुल कि दिता हुआ है दस और एक ने दस प्लस तेन गुना डी का मुल दस अगे डे उस दस दस ते दस दस प्लस भी और दस प्लस तीन दया ती दो दस नुना किया वी हो गया तेन नु ना नुना किता ती हो गया अगे लिखो ए बराबर दस ए टू बराबर भी आ गया भी दस वी और दस ती और ती और दस चाली ए वाला ए तीन अगले चार पद है दूसरे का दूसरा पद इस बराबर दिता हुआ है माइनस दो ए बराबर माइनस दो और डी बराबर जीरो अपन तो एपी लिखनी है एपी पी कि लिखा ए पी बराबर होंगे ए, ए ए प्लस बी, ए प्लस दो डी और ए प्लस टेन डी उस बराबर किता है माइनस दो ए बराबर माइनस दो प्लस जीरो ए बराबर माइनस दो प्लस डी बराबर जीरो ए बराबर माइनस दो प्लस डी जीरो और बाद चलता रहेगा एपी पी के चार पद ही लिखने से अगर डैश पे जरूरत नहीं वैसे तो माइनस दो माइनस दो माइनस दो दे जीरो जोड़ा माइनस दो रह जाएगा उस तो अगे माइनस दो प्लस दो माइनस दो प्लस तीन गुना जीरो जीरो उस तो बाद लिखो माइनस दो माइनस दो माइनस दो प्लस जीरो माइनस दो माइनस दो प्लस जीरो माइनस दो अगे इस तरह ये चार पद लिखने से वो अपा लिख दते दूजे का तीसरा पार्ट ए बराबर चार डी बराबर माइनस तेन ए पहले चार पद लिखने हैं, लिखो कि मैं लिखा ए प्लस डी ए प्लस दो डी और ए प्लस तेन दी अगे डैश पा दो वैसे तो चार ही पूछे है डैश वैसे पा दो क्योंकि ए पी लगातार चलती रही है ए बराबर अपने को चार ए बराबर चार प्लस डी है लिखा माइनस ब्रैकेट और तस्तु तो बाद ए बराबर चार प्लस डी बराबर की है माइनस तेन है दो डी लिखे दो गुणा डी का मुल माइनस तेन ए बराबर चार प्लस डी का मुल ए बराबर चार

4 4 ਚੋਂ 3 ਗਏ 1 4 ਚੋਂ 6 ਗਏ -2 ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 4 ਚੋਂ 9 ਗਏ -5 ਅੱਗੇ ਡੈਸ਼ ਇਹ AP ਦੇ 4 ਪਦ ਆ ਗਏ ਚੌਥੇ ਪਾਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ a -1 ਔਰ d 1/2 ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤਾਂ ए पी के चार पद पता करने वास्ते ए पी बराबर ए ए प्लस डी ए प्लस दो डी ए प्लस तीन दी और उस तो बराबर माइनस एक और डी का मुल एक बटा दो पहला ए लिखा ए कि माइनस एक ए प्लस डी लिखा ए का मुल माइनस एक डी का मुल एक वटा दो बराबर

माइनस दो प्लस एक बटा दो माइनस एक प्लस दोनों दो गुना करा माइनस दो आ जाएगा प्लस तीन एक गुना करा तीन आ जाएगा देखो आ बटे वाले दो माइनस एक गुना किया माइनस दो बन गया और तीन एक गुना किया तीन बन गया बटे देख दो आ गया उस तो मा प्लस माइनस के कटे गए माइनस एक माइनस का एक, एक बटा दो तीन प्लस वटे ए पी दे चार पद है जो आपू गए हैं दूजे का पांच लास्ट पार्ट एक बराबर

माइनस एक पॉइंट पच्ची फिर दूसरा ए प्लस डी ए बराबर एक पॉइंट पच्ची प्लस गुना माइनस डी दे माइनस दिता है प्लस माइनस माइनस की जीरो पॉइंट पच्ची, फिर ए का मुल कि माइनस एक पॉइंट पच्ची माइनस नहीं प्लस दिता है पलस ही लिख दो डी का मुल माइनस जीरो पॉइंट पॉइंट पच्ची, तो पच्ची प्लस टेन डी डी का मुल माइनस जीरो पॉइंट पच्ची डैश उस तो माइनस एक पॉइंट पच्ची और माइनस दे पॉइंट पच्ची और माइनस के जीरो पॉइंट माइनस मायनस एक पॉइंट उस तो बाद माइनस एक पॉइंट पच्ची पच्ची प्लस प्लस गुना माइनस माइनस पच्चीआ पत्र जीरो पचहत् अगे डैश अगर सॉल्व करो माइनस एक पॉइंट पच्ची माइनस एक पॉइंट मायनस माइनस पची मायनस एक पॉइंट पचहत्तर और उस माइनस तो एक पॉइंट पच्ची और माइनस दे जीरो पॉइंट पचहत्तर माइनस दे बन गए दो पॉइंट जीरो जीरो और वाला आंसर है इसे दे दूसरा सवाल कंप्लीट हो